अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा, मैं आज आपके लिए लाया हूँ बहुत ज़बरदस्त किस्म की चिराई, ख़ासकर मशेर के लिए और राऊ के लिए। वो मैं आपको चीज़ें बताता हूँ, ठीक है, जो जो अशिया इसमें डलती हैं। हो सके तो आप कापी पेंसिल ले सकते हैं लिखने के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे नंबर 1 फ़ाइन आटा, जो आटा मिलता है आम नॉर्मल दुकानों से, ठीक है। एक फ़ाइन आटा मिलता है ना, वही होता है। 250 ग्राम वो लेना है आपने। और देसी आटा, जो कनक का खुद आटा चक्की वगैरह से लेते हैं, वो देसी आटा उसे ही कहते हैं। 250 ग्राम वो भी लेंगे। अच्छा, पीली मकई का आटा, ये तो आपको पता होगा, मकई का आटा 250 ग्राम वो लेना है। वाइट मकई का आटा, एक होती है येलो कलर की और एक होती है वाइट कलर की मकई। 250 ग्राम आपने उसका आटा लेना है। और मैदा, 250 ग्राम मैदा लेना है आपने, ठीक है। चोकर 250 ग्राम लेना है आपने। और शक्कर तकरीबन 700-750 ग्राम वो ले लें, ठीक है। और अपना ओल्ड तंदूरी, जो नान आपके बचे हुए चलें, तंदूरी नान होते हैं बच जाते हैं, वो भी आप इसमें ऐड कर लें अगर ज़रूरत पड़े तो, ठीक है। मेवा, मेवा भी अगर आपको लगे कि यार शायद मैं ऐड कर दूं तो बेहतर है, वैसे ऐड किया जाए तो बेहतर रिज़ल्ट मिलते हैं। बहरहाल आप तक है, अगर ना भी डालें तो ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और आप इसमें ऐड करेंगे सरसों की खाल, मतलब जो हम कहते हैं ना खाल, जो भैंसों को डालते हैं, ठीक है। वो आप इसमें ऐड कर लें जी, तकरीबन 500 ग्राम, मतलब आधा किलो। तो आप इन सारे को ऐड करके आप इनको ग्राइंड करें। ग्राइंड हुई होती है आटा तो सारी बात है, ग्राइंड वो होता है। ये है कि शक्कर भी ग्राइंड हुई होती है, जो सरसों की खाल है उसे ग्राइंड करें ज़रा बारीक करके ना। फिर आप इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लें, ठीक है। हल्का हल्का ऊपर पानी डाल के मिक्स कर लें। ये देखिए, जिस तरह आटा होता है ना, घर में आटा गूंथती हैं औरतें, उसी तरह का सख्त सख्त हो ना, तो उसे एक प्लास्टिक के बर्तन में डाल के रख दें। वैसे ही बाहर रखते हैं, लाजमी नहीं है कि फ्रिज में ही रखना है। फ्रिज में रखें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। ख़राब नहीं होता वैसे अगर वो बाहर भी रख दें तो। ये है कि फिर तकरीबन उसे 1 घंटा एक देना, ठीक है, वो अपनी जगह पे आ जाए आस्ता आस्ता। और आपको अगर मिल सकता है ना मुनक्का, मुनक्का मेवा होता है जो बड़ा लंबा, अगर वो भी ग्राइंड करके इसमें ऐड कर देना, बहुत ही मज़ा बनेगा जी, यकीन करें, ठीक है। तो आप इसको बना लें जी। फिर तकरीबन 50-50 ग्राम की ना, ये फुल तैयार हो जाएगा, ठीक है। आप घंटा आधा घंटा रखेंगे ना, तैयार हो जाएगा। हाँ, अगर मज़ीद इसमें कुछ करना चाहें ऐड, तो वो उसमें भी मसला नहीं है। मस्टर्ड केक मिलता है, वो दूसरा जो केक होता है आम खाने वाला, बेकरी वगैरह से मिल जाता है, आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और एक चीज़ और भी आप ऐड कर सकते हैं बेहतरी के लिए, राइस, मतलब चावल ले लें आधा किलो, ठीक है। उन्हें उबाल लें, उबालने के बाद आप उसमें ऐड करें सही तरह करके ना। फिर सारी को सही तरह एक बार फिर मिक्स करेंगे ना, तो इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ बनेगी। फिर आप 50-50 ग्राम की जो है बना लें, वो छोटी छोटी गोल गोल ना ओक पे लगाने। 50 ग्राम तो ज़्यादा हो जाता है, देख लें आपने किस किस्म का, अपना अपना हिसाब होता है। जितनी बना सकते हैं वो पे ईज़ीली लग सकती है, आप उतनी बनाएं, इंशाल्लाह बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे। ये राऊ और मशेर के लिए बहुत ज़बरदस्त रेसिपी मैंने आपको बताई है। और प्लीज़ हमारा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इससे भी बेटर कोशिश करूँगा कि जो बेटर हो। वैसे तो फेक तो हर कोई बताता है यार, ये डाल दो ये डाल दो, तो उसका फिर रिज़ल्ट नहीं आता ना। चीज़ वो बताएं भाई जिसका रिज़ल्ट मिले आपको, वो चीज़ ना बताएं कि जिसका रिज़ल्ट ही ना हो। हमें बंदा वीडियो देखता जाए, वो कहे बंदा में बकवास वीडियो डाली है, ठीक है। वो नसीब वाली बात होती है, नसीब में होगी तो आ जाएगी हो पे।
लेकिन फिर भी कोशिश बंदे को करनी चाहिए कि यार चीज़ तो सही बताए ना कम से कम। तो ये चीज़ें आप देख लें। हाँ जी, तो मैं कह रहा था कि ये चीज़ें आप देख के ज़रा इजीली, मैं ये डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ यूट्यूब, और हमारा ये फ़िश हंटिंग का अपना ये जो चैनल हमने नया ही ओपन किया है, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इंशाल्लाह हम वीडियो डालते रहेंगे फ़िशिंग क्रैब के बारे में भी, और भी काफ़ी डिटेल देंगे आपको इंशाल्लाह। हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताएं, लाइक कीजिए। ठीक है, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।